हाय फ्रेंड्स, मद्रासी स्वाद में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे दही। सबसे पहले पैन में 2 कप दूध उबाल लें। बीच बीच में चलाते रहें ताकि दूध जल न जाए। स्टोव को स्विच ऑफ करके दूध को ठंडा होने के लिए रख दें। ठंडा होते होते दूध के ऊपर एक लेयर फॉर्म हो जाएगा। इसके लिए बीच बीच में चलाते रहें। अगर इसके ऊपर लेयर बन जाता है तो उसे अलग निकाल दें। दूध गुनगुना होना चाहिए, यानी दूध का तापमान छूने लायक होना चाहिए। अब इसमें डालें 2 छोटा चम्मच दही और धीरे से मिला लें। अगर पैन के किनारों में दूध के गाढ़े रेसिड्यू हैं तो इसे दूसरे बर्तन में ट्रांसफर कर लें। अब इसे एक कंटेनर में डाल लें और एक उष्ण जगह पर जमने के लिए रख दें। बीच में ना खोलें। गर्म प्रदेशों में दही 4 से 5 घंटों में जम जाती है। अगर आप ठंडे प्रदेशों में रहते हैं तो आप इसे ओवन में रख सकते हैं। सिर्फ ओवन का लाइट ऑन करके अंदर रख दें। इस तरीके से दही 7 से 8 घंटों में जम जाती है। दही के जमने के बाद फ्रिज में रख दें। फ्रिज में 2 से 3 घंटों में फर्म हो जाएगी। घर में बनी दही तैयार है। ये दही फ्रिज में 3 से 4 दिनों के लिए बिना खट्टेपन के अच्छी रहेगी। बैक्टीरिया को एक्टिवेट होने के लिए दूध गुनगुना होना चाहिए। अगर दूध ज्यादा ठंडा या ज्यादा गर्म हो तो दही ठीक से नहीं जमेगी। ध्यान रखें कि आप दही जमाने के लिए जो स्टार्टर दही यूज कर रहे हैं वो खट्टा ना हो, नहीं तो दही खट्टी जमेगी। आप स्टार्टर दही को थोड़ा दूध में अच्छे से मिला लें और फिर उसे ठंडे किए गए दूध में डाल लें। इससे डाला गया दही मिश्रण अच्छे से घुल मिल जाएगा। दही के जल्दी जमने के लिए आप कंटेनर को मोटे टॉवल से कवर करके उष्ण जगह में रख दें। थोड़ा सा ये होममेड दही बचा के रख लें। ये फिर से दूसरे बैच बनाने में यूज होगा। जिस बर्तन में आप दूध उबाल रहे हैं उसी बर्तन में दही न जमाएं। ट्रेडिशनली दही मटके में बनाई जाती है। आप स्टील या कांच के कंटेनर्स यूज कर सकते हैं। प्लास्टिक के कंटेनर्स न यूज करें क्योंकि इनमें दही अच्छे से नहीं जमती। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करें और मद्रासी स्वाद चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।